बट अब आए हैं अपने पूरे अवतार में. What's going on right now? लाइक पहले कैसा था ना, मैं टीम के साथ अडैप्ट होने की कोशिश कर रहा था कि कैसे खेलते हैं और तो अभी वही चल रहा है. अभी मतलब अब फाइनल है तो मतलब मेन गेम खेल रहे हैं हम लोग बेसिकली अपना, कि मेन क्या खेलना है. All right, on the other side, my man out here, Jonathan, Nate Godovert. Like, we've seen you playing some impeccable games with the help of Nates. इससे पहले Enigma Forever आपका शिकार हो चुके हैं, Enigma दूसरी आपका शिकार हो चुके हैं दूसरी बार, और अभी जो फाइनल Nate था, my goodness. So Johnny, the question is this: खाली BGMI खेल रहे हो आजकल या बास्केटबॉल प्रैक्टिस भी चल रहा है? सो ऐसा था कि लाइक द फर्स्ट नेट जो मैंने फेंका, सो मैं पहले ही बोला कि इसमें नहीं फूटेगा, और जो दूसरा फेंका तो बोला इसमें फूटना ही फूटना है, और फूट गए वो लोग. सो इट वाज रियली मतलब अमेजिंग, मज़ा आ गया. Wonderful. All right, coming back to the brilliance, Z-God ने जो पहले मैच में परफॉर्मेंस दिखाया है, Shadow, that was amazing. Talk a little bit about what was going on in the first match. लाइक हम जब 3 नॉक हुए ना, तो हम लोग तो नॉक पड़े थे, तो नियो को ही पीओवी दिख रहा था. तो बेसिकली जब हमने उसका पीओवी देखा, बहुत खतरनाक वाला, लाइक एंड बंदे को भी ले लेता, बस उसको गन चेंज नहीं करना था, ले लेता बंदा. बहुत अच्छा वाला. So you know what's happening here. The action is coming in with more intensities after every single match. It's time we take you back to our analyst, Johnny. जनता माफ नहीं